अंकिता जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। अंकिता जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। अंकिता जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। अंकिता जी, किसी ने आपको दिल से याद किया है। अंकिता जी रिंगटोन पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा। थैंक यू।